हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग काउंटिंग नंबर सीखेंगे एंड नंबर्स नेम। आप सभी मेरे साथ साथ काउंटिंग नंबर सीखेंगे। चलिए बच्चों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। 1 ONE 1 मतलब क्या होगा बच्चों? एक। TWO 2 THREE 3 FOUR 4 FIVE 5। चलिए बच्चों, अब हम लोग कलर्स में लर्न करते हैं। ब्लू कलर, स्काई ब्लू कलर, ऑरेंज कलर, पिंक कलर, लास्ट रेड कलर। इन्हीं 5 कलर्स से आज हम लोग 5 नंबर्स नेम सीखेंगे। चलिए बच्चों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। 1 ONE 1। नेक्स्ट 2 TWO 2। नेक्स्ट 3 THREE 3। नेक्स्ट 4 FOUR 4। क्या होगा बच्चों? 4। लास्ट 5 FIVE 5। चलिए बच्चों, इसको हम लोग रिपीट करते हैं। ONE 1 TWO 2 THREE 3 FOUR 4 FIVE 5। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।